कोल्ड्रिफ्ट कफ सिरप से बच्चों की मौत ने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में अब तक 21 बच्चों की मौत हो गई है और कई की हालत गंभीर है। अब इस मामले में पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। आपको बता दें कि मध्य प्रदेश की 7 सदस्यीय टीम ने श्रीसन फार्मास्यूटिकल्स के मालिक जी रंगनाथन को चेन्नई से गिरफ्तार कर लिया है। जी रंगनाथन वही व्यक्ति है जिनकी कंपनी ने कोल्ड्रिफ्ट कफ सिरप बनाया था। कोल्ड्रिफ्ट सिरप में जहरीला पदार्थ मिलने के बाद इसे देश के लगभग सभी राज्यों में बैन कर दिया गया। जी रंगनाथन पर गैर इरादतन हत्या, बच्चों की सुरक्षा को खतरे में डालने और दवाओं में मिलावट का मामला दर्ज किया गया है। पुलिस उन्हें छिंदवाड़ा ले जाने के लिए ट्रांजिट रिमांड की मांग कर रही है। इसके पीछे की मददगार सूचना देने वाले को 20,000 रुपए का इनाम घोषित किया गया था। 73 वर्षीय रंगनाथन ने मद्रास मेडिकल कॉलेज से फार्मेसी में स्नातक किया और 4 दशकों से अधिक समय से दवा उद्योग में सक्रिय है। उन्हें पहली बार 1980 के दशक में प्रोनिट सायरप के लिए पहचान मिली। अब उन्हें आगे की जांच के लिए कांचीपुरम ले जाया जाएगा, जहां उनकी कंपनी का कारखाना स्थित है।